दोस्तों अगर आपके किसी बोट ब्रांड के ईयरबड्स हैं और आप प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं लो साउंड की, मतलब आपके कभी लेफ्ट वाले से लो साउंड आता है, कभी राइट वाले से लो साउंड आता है और आप कुछ भी रीसेट कर ले, कुछ भी कर ले, तब भी आप में ये वाली प्रॉब्लम आती रहती है। तो आपको वीडियो दोस्तों पूरा हेल्प करेगा। आज को आपको मैं दो सॉल्यूशन दूंगा। आप दोनों सॉल्यूशन को ट्राई करें, एक ना एक आपके केस में जरूर वर्क करेगा। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट वीडियोस मिलते रहें। तो सबसे पहला तरीका ये होता है कि आप दोनों ईयरबड्स को अपने फ़ोन के साथ पेयर कर लें। जो आप मैंने देखेंगे तो मैंने पेयर कर लिया है। उसके बाद आपको करना क्या होता है, अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाएं और वहाँ पे सर्च करें ऑडियो। तो अगर आप ऑडियो में जाके सर्च करेंगे तो आपको एक मोनो ऑडियो करके या ऑडियो बैलेंस करके एक सेटिंग मिलेगी, उसको जाके सिलेक्ट करें। और आपको ये मेक श्योर रखना है कि आपका जो मोनो ऑडियो वाला सेटिंग है ये ऑफ होना चाहिए। अगर ये ऑन है तो इसको ऑफ कर दें। और ये जो आप ऑडियो बैलेंस देख रहे हैं ये अपनी जगह से अगर हिला हुआ है, लेफ्ट या राइट साइड में है, तो इसको हमेशा सेंटर में रखें। तो अगर आपके केस में लो वॉल्यूम की प्रॉब्लम आ रही है तो हो सकता है आपका ये वाला जो ऑडियो बैलेंस है वो अपनी जगह से हिल गया हो। तो अगर लेफ्ट की साइड में होगा तो लेफ्ट वाले से आवाज़ आ रही होगी, अगर ये राइट की साइड होगा तो राइट वाले से। और अगर आपको दोनों से साउंड चाहिए इक्वल में तो आप इसको सेंटर में अलाइन कर दें। तो आपको ये वाला सोल्यूशन ट्राई करना है पहला। अगर ये करने के बाद भी आपके ईयरबड से लो साउंड वाली प्रॉब्लम आ रही है तो आपको मैं दूसरा तरीका बताता हूँ। तो दूसरा तरीका क्या होता है कि आप जो इसका अगर स्पीकर वाला एरिया देखें, इस केस में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे कोई भी ईयर टिप नहीं है। तो होता क्या है, इसके स्पीकर वाले एरिया और माइक्रोफोन वाले एरिया में वैक्स जमा हो जाता है। तो मेरे केस में तो मैं क्लीन करता रहता हूँ तो आपको यहाँ पे वैक्स वगैरह नहीं दिख रहा होगा। बट अगर आपके केस में आप इसको लॉन्ग टर्म तक यूज़ करते हैं तो आपको अपने घर में इस तरीके का कॉटन बड लेना है और इसको हल्का सा अल्कोहल जो हैंड सैनिटाइजर होता है उसमें डिप कर लें और इस जाली वाले एरिया को अच्छे से क्लीन करें। जब आप इसको अच्छे से क्लीन करेंगे तो होगा क्या, यहाँ पे जो भी इसकी जाली में वैक्स जमा हो गई है जिसकी वजह से आवाज़ जो स्पीकर की बाहर नहीं आ पा रही है वो आना स्टार्ट हो जाएगी। और ये मैं कोई गैस वर्क नहीं कर रहा हूँ, इससे पहले मैं बहुत सारी वीडियो बना चुका हूँ और उनमें मैक्सिमम केसेस में यही होता है कि लोगों के ये जो जाली वाला एरिया होता है स्पीकर का, ईयरबड का, इसमें डस्ट आ जाती है, वैक्स आ जाती है एयर की और ये कवर हो जाते हैं तो किसी आवाज़ नहीं आती। तो इसको कॉटन बड को लें और जो भी आपके घर में हैंड सैनिटाइजर वगैरह रखा है उसमें हल्का सा डिप करके इसको अच्छे से क्लीन करें। ज़्यादा जोर ना दें वरना अगर ज़्यादा जोर देंगे तो ये जो जाली है वो अंदर को चले जाएगी। तो इसको अच्छे से क्लीन करें। वैसे दोनों ईयरबड्स को दूसरे वाले को भी अच्छे से क्लीन करें और उसके बाद चेक करें कि क्या आपको ये लो साउंड की प्रॉब्लम आ रही है या नहीं। मेरा मानना है अगर आप ये दोनों स्टेप प्रॉपर फॉलो करेंगे तो आपको ये लो साउंड वाली प्रॉब्लम आना बंद हो जाएगी। अगर फिर भी आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर क्वेश्चन करें, हम उसका जरूर रिप्लाई करेंगे। अगर आपको दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।